पाणीपागକୁ ନେଇ ବଡ଼ ସୂଚନା ସ୍ପଷ୍ଟ ଚିହ୍ନିତ ଲଘୁଚାପ କ୍ଷେତ୍ରରେ ପରିଣତ ହେଲା ଲଘୁଚାପ। ବଙ୍ଗୋପସାଗରରେ ସୃଷ୍ଟି ହେଲା ସ୍ପଷ୍ଟ ଚିହ୍ନିତ ଲଘୁଚାପ କ୍ଷେତ୍ର। ଏହିସବୁ ଜିଲ୍ଲାରେ ଆସନ୍ତା 4 ଦିନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ପ୍ରବଳ ବର୍ଷା, ସେପଟେ ବଢ଼ୁଛି ବାତ୍ୟା ଭୟ। ଜାଣିବା ପାଣିପାଗକୁ ନେଇ ଡିଟେଲ୍ସ ଇନଫର୍ମେସନ୍। ତା ପୂର୍ବରୁ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଲାଇକ୍ କରନ୍ତୁ, ଯଦି ପାରୁଛନ୍ତି ଆପଣଙ୍କର ସାଙ୍ଗସାଥୀମାନଙ୍କୁ ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ସେୟାର କରିନିଅନ୍ତୁ। जदि फ्रेंड्स आपने आमर ये चैनल नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब कर सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखि था। तेज बंगोपसागर सृष्टि है स्पष्ट चिन्हित लघुचाप क्षेत्र। लघुचाप अधिक घनीभूत हो स्पष्ट चिन्हित लघुचाप क्षेत्र में परिणत होइछे। तेज आज सकाଳେ केन्द्रीय बंगोपसागर सृष्टि होता घूर्णिबलय संध्या 6टा समय बेलू लघुचाप परिणत होइछे। यह घनीभूत हो अवपातर रूप नेब बोली आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर कहुई। या सहित आसंता काली 3 तारिख सकाळ सुधा ओडिशा उपकूलर पारादीप और गोपालपुर मध्य बा किछि दूर में अतिक्रम करें फल दशहरा दिन राज्य में वर्षा संभावना बढ़ी जाइछन्ति विशिष्ट पाणीपाग विशेषज्ञ सुरेन्द्रनाथ पशुपालक। प्रथमतः अवपातटी शीघ्र ओडिशा उपकूल को मुहाइब, द्वितीयतः यह वायुमंडल पर्यंत लंबिछे किंतु लघुचापटी दक्षिण आड़क ढली रही दक्षिण ओडिशा और संलग्न आंध्र प्रदेश और छत्तीसगढ़ में अधिक वर्षा हेब आकलन कर लघुचाप प्रभाव में राज्य में आज वर्षा आरंभ हो एवं आसंता काली वर्षा बढ़। तेज समस्त उपकूल जिला और संलग्न केन्द्रीय ओडिशा रे स्वल्परू मध्यम धरणर वर्षा होगा बेले किछि जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा हो पारे। उपरबेला वर्षा बढ़ और प्राय संपूर्ण ओडिशा रे वर्षा हो पारे। बालेश्वर, भद्रक, पुरी, गंजाम, गजपति, रायगड़ा, नयगढ़, खोर्धा एवं अभ्यंतरण कटक, ढेंकानाल, अनुगुल और कंधमाल रे स्थाने स्थाने मध्यमरू प्रबल वर्षा हो पारे। सुंदरगढ़ और संलग्न अंचल रे पाग सुखिला रहिबो। एसहित डॉक्टर पशुपालक कृषि परामर्श दे धान में द्वितीय शीर्ष सार प्रयोग पर 3 तारिख पर्यंत अपेक्षा करने को कहते। सेपटे माड़ी आसूची बात्या बलई। भियतनाम को पुणी बात्या भय। भियतनाम आड़क द्रुत गति मुहुची बात्या बलई। 2 लाख अधिक लोकों स्थानांतर सहित 4टी विमान बंदर है बंद। समुद्रकूलिया अंचल 1 लाख सैन्य मुतयन। चलित भियतनाम 9टी बात्या माड़ है। बलई होउची 10म बात्या। तेज यहाँ दृष्टि रखी उद्धार अभियान त्वरान्वित कर 2 लाख अधिक लोकों सुरक्षित स्थान को स्थानांतर कर जो स्थान में बात्या माड़ होगा नहीं आशंका रही सेठार स्थितिर मुकाबला प्राय 1 लाख सैन्य मुतयन अच्छा। 4टी तटवर्ती विमान बंदर बंद कर बात्या बलईर प्रकोप में वर्षा जारी रही। तेज बात्या बलई प्रभाव में शक्तिशाली पवन, प्रबल वृष्टिपात, बन्या, अचानक बन्या, भूस्खलन और तटवर्ती विपर्यय भली घटना देखा मिलपे। प्रशासन को व्यापक भाव प्रस्तुत रहा लगी सरकार निर्देश देते।